ये भैंस दादी के लिए हर रोज ताज़ा दूध देती है। दादी भैंस के दूध के मक्खन बनाकर बाजार में बेचने जाती है और दादी का मक्खन लोगों को बहुत पसंद आता है। फिर दादी का मक्खन तुरंत बिक जाता है। अब दादी के पास बहुत सारे पैसे हो जाते हैं और दादी पैसों को लेकर घर आ जाती है और दादी भैंस से बहुत प्यार करने लगती है। लेकिन एक दिन ये हरामी सांप भैंस को डस कर चला जाता है और भैंस तुरंत मर जाती है। बेचारी दादी भैंस को देखकर बहुत रोने लगती है क्योंकि किसी ने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।